क्या सजा मिले उस गुनहगार को जो मां बाप से ही उनके बच्चों का कत्ल करवा दे? क्या सजा मिले उस हैवान को जो दवा की बोतल में जहर भरकर मासूमों की सांसें छीन ले? मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा की कच्ची गलियों में जहां कोयले की धूल हवा को काला करती है, आज 19 माओं की चीखें आसमान को चीर रही हैं। उनके हाथ जो कभी अपने बच्चों को प्यार से सहलाते थे, आज वो हाथ लाशों को कांपे कपकपा रहे हैं। ऐसी एक मां आसमाना जिसके गोद में उसका 4 साल का उसैद तड़प रहा था, चिल्ला रहा था कि अम्मी पेट में आग लग रही है, पानी दे दो। उसकी बुझती आवाज बारिश की बूंदों में डूब गई। उसके होंठ नीले पड़ गए, आंखें धंस गई, छोटी सी उंगलियां मां की साड़ी को ऐसे पकड़ रही थी मानो जैसे कह रही हो कि मां तूने तो जन्म दिया था मुझे, जहर क्यों दे गई? और वो मां जो चम्मच, जो दवा समझकर अपने बच्चे को पिला रही थी ताकि वो बच्चा जो बीमार है वो ठीक हो जाए, अब अपने बच्चे की लाश को पकड़कर सोच रही है कि कैसे एक मां हत्यारी बन गई, क्योंकि जो सिरप पिलाया था वो सिरप नहीं था, जहर था। ऐसा जहर जिसने 19 मासूमों का खून कर दिया। कोल्ड्रिफ कफ सिरप, नाम दवा का, लेकिन अंदर एक ऐसा जहर जो गुर्दों को गलाने लगा, जिगर को जलाने लगा और बच्चों को चीखते तड़पते अपने मां बाप की गोद में मारकर चला गया। यह कहानी सिर्फ कफ सिरप की नहीं है, यह कहानी सिर्फ बेईमानी की नहीं है, यह कहानी उन मां बाप के दर्द की पराकाष्ठा की है जिन्होंने अनजाने में अपने बच्चों को दवा की जगह जहर पिला दिया। यह कहानी है उस सिस्टम की जो दवा के नाम पर मौत बेचती है, और यह कहानी है उस लालच की, घटियापन, घिनौनेपन की जो मासूमों की लाशों पर